एक शांत झील के पास एक सुबह कुछ अंडा टूटा। सबके सब प्यारे कोमल छोटे छोटे वाइट डकलिंग्स निकले, लेकिन एक अंडा थोड़ा देर से टूटा। उसमें से निकला एक अलग सा बच्चा। उसके पंख ग्रे थे, छोटा सा बेचारा और बाकी सबसे अलग। सबने उसे देखा, फिर हंस पड़े। कितना अजीब है ये, छोटी डक्स चिल्लाई। मां डक ने उसे गले लगाया, पर दिल के कोने में एक उदासी थी। वो छोटा डकलिंग छुपने लगा, अक्सर झील के किनारे अकेला बैठता, अपने रिफ्लेक्शन को देखता और सोचता, मैं इतना अलग क्यों हूं। हवा चलती, पानी हरता और उसका चेहरा और भी टूटा हुआ लगता। दिन बीते, सबके पंख सुंदर बने, पर उसके पंख और भी रफ लगने लगे। तू हमारे जैसा कभी नहीं बनेगा, बड़े डक्स कहकर उदास छोड़ देते। एक रात जब हवा तेज थी और चांद बादलों में छुप रहा था, उसने झील के पार की दुनिया देखने का फैसला किया। जंगल के रास्ते ठंडी मिट्टी पर चलकर वो एक पुरानी खाली कोठी के पास रुक गया। अंधेरा, हवा का शीतकार और दूर से पानी की आवाज। उसने सोचा, क्या मैं कभी किसी का नहीं हूं? लेकिन उसी वक्त एक रोशनी चमकी। चांदनी सा एक झलक पानी पर पड़ी और उसने कुछ देखा। दो बड़े सफेद पंख झील में तैरते हुए। वो स्वान्स थे, इतने खूबसूरत, इतने निर्मल कि जैसे सपने से आए हों। उसका दिल जोर से धड़कने लगा। काश मैं भी उन जैसा होता, लेकिन डर के मारे छुप गया। दिन पर दिन मौसम बदलते रहे। सर्दियां आईं, झील जम गई। उसका छोटा शरीर थरथराता रहा। फिर एक दिन वो गिर गया, थकान से बेहाल। सुबह जब सूरज की पहली किरण पड़ी, एक आवाज आई, उठो छोटे। उसने आंख खोली, देखा वही स्वान्स उसके पास थे। एक ने कहा, चलो हमारे साथ। डरते डरते वो उनके पीछे पानी तक गया और जब उसने झील में अपनी परछाई देखी, उसकी आंखों से आंसू गिर गए। वो अब एक सुंदर वाइट स्वान बन चुका था। उसके पंख बर्फ जैसा सफेद चमक रहे थे। उसने हवा में पंख फैलाए और पहली बार महसूस किया आजादी। सब कुछ बदल गया था, लेकिन उसका दिल अब भी वही था, नर्म, दयालु। उसने अपनी पुरानी झील देखी, जहां सब उसे अगली कहते थे, लेकिन अब जब वो उड़कर वहां गया, सब ने सिर झुका लिया। एक नई कहानी शुरू हुई, न ब्यूटी की, न जजमेंट की, बल्कि यकीन की। क्योंकि कभी कभी दुनिया तुम्हें समझने में देर लगाती है, पर जब तुम अपना वक्त पहचानते हो, सब कुछ बदल जाता है। वो ऊपर आसमान में उड़ा, बादलों के बीच से सूरज की रोशनी उसके पंखों पे पड़ी और वो चमक उठी, जैसे खुद कुदरत कह रही हो कि अब तू अपने असल रूप में है।